बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं कि मेरे पास यहाँ पे पुदीना और हरा धनिया पड़ा हुआ है। आज मैं आपको बताऊँगी कि इनको हम बआसानी अप टू 1 मंथ के लिए कैसे फ्रिज के अंदर स्टोर कर सकते हैं। आप फ्रीज़र में इनको स्टोर करते हैं तो फिर ये वॉश करने के बाद थोड़े से सॉफ्ट हो जाते हैं और खाने में जब हम इनको ऐड करते हैं तो उनकी वो लुक और वो फ्लेवर नहीं आता। तो इसको हमने फ्रिज में किस तरह से स्टोर करना है अप टू 1 मंथ। हम सबसे पहले ले लेते हैं पुदीना। पुदीने के हमने वॉश नहीं करना, इसको हमने वॉश किए बगैर फ्रिज में रखना है। जब हमने इसको यूज़ करना है हम एट दैट टाइम इसको वॉश करेंगे। सबसे पहले हम ले लेंगे पुदीना। पुदीने की जो पत्तियां हैं हम इनको उतार लेंगे। अब हम क्या करेंगे कि हम कोई भी एक कंटेनर ले लेंगे। कोशिश करें अगर एयर टाइट हो तो ज़्यादा बेटर है, अगर एयर टाइट नहीं है तो हम किसी और में भी इसको स्टोर कर सकते हैं। कंटेनर ले लेंगे। कंटेनर में हम जो है वो किचन टॉवल जो हैं, ये टिश्यूज़, इनको हम बिछाएंगे। इसमें ऐड करेंगे पुदीना। इसके ऊपर भी हम एक टिश्यू रखेंगे ताकि जितना भी एक्स्ट्रा मॉइस्चर वगैरह फ्रिज में इसमें बने वो ये टिश्यू एब्जॉर्ब कर लें। एंड देन हम इसको लिड करके फ्रिज में रख देंगे। है ना बहुत आसान सा तरीका इसको स्टोर करने का। अब हम हरा धनिया बना लेते हैं। हरा धनिया का जो ये डंडियाँ हैं थोड़ी सी हम ये भी साथ में ऐड करेंगे। इनका भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। इसके सिर्फ पत्ते नहीं लेने हमें, इसको हम डंडियाँ रिमूव करेंगे और एक्स्ट्रा जो हैं और इसको हम कट कर लेंगे। इस तरह से जो मेरे पास बाकी का हरा धनिया पड़ा हुआ है मैं उसको भी बना लूँगी जी। तो ये देखें मैंने तमाम हरा धनिया अपना कट कर लिया है। अब मैं लूँगी एक कंटेनर, इसको हम रखते हैं एक साइड पे। और ये मैंने ले लिया है एक कंटेनर, ठीक है। इसमें हम ऐड करेंगे किचन टॉवल, प्लेस करेंगे हम इसमें इस तरह से। ये मैंने किचन टॉवल प्लेस कर दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे अपना धनिया कटा हुआ। आपने याद रखना है, आपने इसको वॉश करके स्टोर नहीं करना, आपने इसको इसी तरह से स्टोर करना है। जब आपने यूज़ करना है उस टाइम आपने इसको वॉश करना है। इसके ऊपर भी जो है वो हम एक टिश्यू लगा देंगे। इसके ऊपर भी टिश्यू लगाने का पर्पस हमारा यही है कि जो भी एक्स्ट्रा मॉइस्ट वगैरह आए फ्रिज में से इनके अंदर तो ये एब्जॉर्ब कर लें और हमारा हरा धनिया जो है वो बिल्कुल फ्रेश रहे। हम इसके ऊपर लिड कर देंगे। आप इसे 1 महीने तक फ्रिज में रख सकते हैं और एट अ टाइम जब आपको ज़रूरत हो आप निकालें, इसको वॉश करें और इसको यूज़ कर लें। ये देखें, दोनों को हम रखेंगे फ्रिज में और जैसे आपका दिल चाहे आप इसको यूज़ करें।